अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है साहब दोस्तों का। नाइट ड्यूटी आज हमारा, बहुत गर्मी यार, ड्यूटी नाइट है। ब्रिज का काम चल रहा है, स्पॉट कर रहे हैं। मेन दुबई सिटी के बिल्कुल करीब ये दुबई की बिल्डिंग है। ये सर्वेयर है वकील हसन। ये स्पॉट हो रही है, नया रोड बन रहा है। ये जैद खान है, जैद खान। ये पेवर है। और ये है दुबई। वो दो बिल्डिंग के ऊपर फ्लैग लगा हुआ है। ये फ्यूचर बिल्डिंग। बुर्ज खलीफा। और ये है हमारे स्क्वाड की टीम।